माय चैनल पॉलीडो लाइफस्टाइल। एंड टुडे मैं छत पर आई हुई थी और इतना प्यारा मौसम, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी। ये सर्दियों की पहली बारिश का आई थिंक जो है मौसम हो रहा है, और इसके बाद फ़ौरन से ही सर्दियाँ आ जाएंगी, फ़ौरन से सर्दियाँ पड़ जाएंगी और बहुत बहुत ठंडी ठंडी हवा है और कितना साफ़ आसमान हो रहा है, तो आप देख ही सकते हैं। सो ब्यूटीफुल और कितनी ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं। इसके बाद आई थिंक फ़ौरन ही सर्दियाँ पड़ जाएंगी। काफ़ी अच्छा मौसम है। पे तो इतना मज़ा आ रहा है ना, आप छत पे आराम से बैठे मज़ा करें। वैसे हम रात को ही आते हैं छत पे, क्योंकि रात को मौसम इतना प्यारा हो रहा है, सुबह भी इतनी ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं एंड आप आसमान देख सकते हैं कितना साफ, कितना क्लीन और लाइट ब्लू आसमान हो रहा है और सर्दियों वाली हवाएं चल रही है। सर्दियों की निशानी बस सर्दियाँ आने ही वाली हैं। तो मैं तो छत पर आई थी, मैंने सोचा कि ये मौसम का थोड़ा सा क्लिप आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। कितना प्यारा मौसम हो रहा है और किस किस की तरफ इतना अच्छा मौसम हो रहा है और सर्दियाँ आने वाली हैं। सो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। बस ये छोटा सा मिनी सा मैंने एक ब्लॉग आपके लिए शेयर किया आपके साथ। कैसा लगा आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो देख सकते हैं अब हम नीचे चलते हैं। अब हम नीचे जा रहे हैं और ये अगर खिड़की खुले ना और उससे आराम से ताज़े की ठंडी ठंडी हवाएं आएंगी, टी के साथ हम इंजॉय करेंगे। देखिए कितनी प्यारी प्यारी सो ब्यूटीफुल। आई थिंक ट्रेन होएगी। देखें कितना प्यारा मौसम हो रहा है और बारिश ना होए ऐसा तो हो सकता है, और फिर उसके बाद सर्दियाँ आ जाएंगी और शीशे बहुत गर्म हो रहा है। सो ये देखें, अगर हम यहाँ से खोलते हैं तो बहुत अच्छी हवाएं आएंगी यहाँ से। सो बस छोटा सा व्लॉग था, छोटा सा मैंने आपके साथ शेयर किया कि मौसम कितना प्यारा हो रहा है। एंड हो सके तो ब्लॉग को शेयर भी करिएगा, लाइक करिएगा एंड कमेंट में बताइएगा कि आपके यहाँ कितना प्यारा मौसम हो रहा है और बारिश वाला मौसम हो रहा है। सो टाइम इन द कमेंट सेक्शन। टेक केयर।